Hello students, how are you all? So students, as you know, we have already started with our GK syllabus. Okay, so we have done our first chapter of the first unit, that is natural world. So natural world unit जो हमारा first unit है उसका हम already एक first chapter, that means first page कर चुके हैं. So from today we are going to move to the second video, sorry, to the second chapter, that is page number 9, furry friends. As you can see in the content given in your books, that is second unit is furry, sorry, second chapter is furry friends. Okay, fur wale friends. Okay, so that is page number 9. So all of you just open your book and bring your pencil and eraser as well. So beta, just one instruction for you, that whenever you watch the video, just make sure you all must be having your books and your stationery along with you, okay, so that it will be easy for you to complete the work or do or write down whatever instruction I am giving you right now. Okay, so let's move to the first page number 9, that is furry friends. Okay, so this is your second chapter of first unit, page number 9. So the number of So the name of the chapter is Furry Friends. Okay, and the page is page number 9. Furry Friends, page number 9. Furry का मतलब क्या होता है? Furry means कि जिनके बहुत सारे बाल हों. एनिमल्स में जिनके बहुत सारे बाल होते हैं उनको हम बोलते हैं ना फर है. इन ह्यूमन बींग्स वी डोंट कॉल इट फर, ओके, बट इन एनिमल्स जिनके बहुत सारे बाल होते हैं फर होता है. सो दैट इज फरी फ्रेंड्स, जिनके काफी बाल. ओके, सो लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट वन. सो द हेडिंग ऑफ दिस इज राइट द नेम ऑफ दीज एनिमल्स, यू कैन पिक द आंसर्स फ्रॉम द हेल्प बॉक्स. सो देयर इज अ हेल्प बॉक्स, हेल्प बॉक्स इज ऑल्सो गिवन एट द बॉटम ऑफ द पेज नंबर 9. So we have to write down the, we have to pick down the, pick the correct answer and write down in this blank. Okay, so let's begin with the first blank. So the pictures are also given, as you can see in your book, ki har blank ke sath ek picture di hui hai. Okay, so aap us picture ke according and along with that picture, if you understood, then you I'll just tell you. Okay, so let's move to the first blank, that is Reared for milk, height, and also as a pack animal in the Tibet. Yes, ये एक animal ऐसा है जो कि Tibet, Tibet पता है, that is a country. Okay, ये Tibet में milk वगैरह के लिए, hiding के लिए और use किया जाता है pack पे, मतलब for riding also it is used as in Tibet. So main जो ये animal है, that is used in Tibet. So what is the name of this animal? And as you can see in the picture is also given, the first picture is given, that is yak. Yes, so the answer of the first blank is yak. First is yak, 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 इसको हम yak बोलते हैं. ये yak क्या होता है बेटा? ये तिब्बत में, तिब्बत में इसको एज अ, जैसे हमारे यहाँ काउ बफलोज यूज होती हैं. Buffaloes and cows are used for milk and even goats are used. Okay, same in Tibet, this animal is used for hiding and rearing and for milking. Okay, so the name of the first animal is yak. Okay, that is YAK, yak. Okay, so now moving next to the second one. Solitary plant eating animal with a short trunk found in the tropical forest of Malaysia and America. Yes, जो ये animal जिसकी बात हम करें, second animal, okay, ये एक plant eating animal है, ये plants खाता है और ये किसकी छोटी सी ट्रंक होती है. एनिमल्स, सॉरी, द एलिफेंट्स आर हैविंग लॉन्ग ट्रंक ना, उनकी बहुत बड़ी ट्रंक होती है, बहुत बड़ी सूंड होती है. बट दिस एनिमल इज हैविंग अ शॉर्ट ट्रंक एंड, और ये कहाँ पाया जाता है? ये जो ट्रॉपिकल रीजन्स होते हैं मलेशिया में और अमेरिका में, ओके, ये वहां पे पाए जाते हैं.
okay. So what is this, the name of this animal? Tapi. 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 Ye beta, if you see the second picture given in your book, there is tapi. Ye ek, that it look like a pig. This animal look like a pig. It belongs to the family of pig. जो पिग्स होते हैं जिसको हम सुअर बोलते हैं हिंदी में, आपने पिग्स, आई थिंक एवरीबडी हैज सीन द पिग ना, सो दे नियर अबाउट दे रिजेम्बल टू दो दैट पिग्स. ठीक है, ये उन्हीं की फैमिली से आते हैं. जैसे हम कहते हैं कि जो टाइगर्स हैं वो कैट्स की फैमिली से हैं, सेम लाइक दिस, दिस तापीर इज ऑल्सो फ्रॉम द फैमिली ऑफ पिग्स. ओके, और ये कहाँ पाए जाते हैं? दे आर फाउंड इन द ट्रॉपिकल फॉरेस्ट. ये फॉरेस्ट जो होता है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में, जो कि मलेशिया और अमेरिका के ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होते हैं, वहां पे पाए जाते हैं. ओके, तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में बहुत ग्रीनरी होती है इसलिए. ठीक है, सो दीज आर मोस्टली फाउंड इन दोज काइंड ऑफ रीजन्स. ओके, सो द नेम ऑफ दिस एनिमल इज तापी, टी ए पी आई आर, तापी. सो द आंसर ऑफ द सेकेंड वन इज तापी, T A P I R, तापी. ओके, ये किसकी फैमिली से बिलोंग करते हैं? इट बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ पिग्स. दे लुक लाइक पिग्स, एज यू कैन सी इन योर बुक ऑल्सो. द सेकेंड पिक्चर इज गिवेन, अ ब्लैक पिग इज देयर, द पिग की तरह दिखने वाला एक एनिमल है, एंड दैट इज तापी. ओके, सो दिस इज द आंसर ऑफ योर सेकेंड blank, that is tapi. Okay class, now moving next to the third one, acrobatic mammal found in Southeast Asia with a human like belt and no tail. Yes, ye kya hai, ek a mammal hai jo ki ek human ki tarah dikhta hai. Okay, अच्छा ये बताइए, आप सबको पता है कि ह्यूमन, वी ह्यूमंस, वी आर ह्यूमंस ना, वी बिलोंग टू द फैमिली ऑफ विच एनिमल? एप्स. मंकीज भी बोलते हैं कई, बट एक्चुअली वी बिलोंग टू द फैमिली ऑफ एप्स. ओके, दे लुक लाइक मंकीज ओनली. ओके, सो दिस एनिमल इज ऑल्सो, दिस एनिमल लुक्स लाइक ह्यूमन, सो दैट मीन्स इट ऑल्सो बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ एप्स. जो हम लोग हैं, इंसान है, वो हमको बोलते हैं ना कि हमारे पूर्वज क्या थे, बंदर थे या बोला जाता है हमें. ठीक है, तो ये एप्स की फैमिली से बिलोंग करते हैं. ओके, सो सेम, दैट मीन्स दे लुक लाइक ह्यूमंस ओनली. सो दैट मीन्स कि, और ये कहाँ पाए जाते हैं? साउथ ईस्ट एशिया. जो साउथ ईस्ट एशिया है हमारा, जो एशिया का, जैसे वी बिलोंग टू द कॉन्टिनेंट, इंडिया बिलोंग्स टू द कॉन्टिनेंट ऑफ एशिया, हम एशियन कॉन्टिनेंट में आते हैं, इंडिया एशिया कॉन्टिनेंट में आता है ना. सो ये साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं. ओके, और जिनकी बॉडी बिल्डिंग होती है, इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है, दे लुक लाइक ह्यूमन्स, वो इंसानों की तरह लगता है. सो वट इज द नेम ऑफ दिस एनिमल? गिबन, गिबन. ओके, सो द आंसर इज गिबन. Spelling is G I double B O N, Gibbon. Gibbon. This is the family. So this is the name of the animal, that is Gibbon. So this Gibbon belongs to the family of apes, as we human also belongs to the family of apes. Our ancestors were apes. So that's why it looks like us and humans. Its body structure is like humans. So that, okay. So the name of this animal is gibbon. Okay. ये इंसानों की तरह लगते हैं, इनका जो body structure इंसानों की तरह होता है, and they are found in the Southeast Asia. Okay. So the name of this animal is gibbon. Okay. So I hope you got my point for these three answer, first, second and third. Okay, so this is the answer of the third question, gibbon, G I double B O N, gibbon. Okay, now moving next to the fourth one, native to the northern hemisphere,
a small, discreet, and often nocturnal amphibious animal that is valued for its luxurious fur. Yes, this animal, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं, जो हमारा अर्थ का नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है. नॉर्दर्न मीन्स ऊपर वाला पोर्शन. ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं, ओके. और ये बहुत छोटे से होते हैं, ये बहुत क्यूट से. इफ यू वॉन्ट टू सी अ मिंक देन सॉरी द आंसर ऑफ दिस इज द मिंक. एंड इफ यू वॉन्ट टू सी अ मिंक देन जस्ट गिव अ गूगल एंड यू कैन जस्ट टाइप मिंक ऑन द गूगल एंड यू विल सी दैट इट्स लुक लाइक अ वेरी क्यूट. This is squirrels. They belongs to like squirrels like they are having. But जो इनका fur होता है, जो इनकी body के ऊपर fur होता है, that is very costly. Okay? आपने कभी सुना होगा कि जो mink के blankets होते हैं, they are mostly very costly. ठीक है, mink के जो fur से जो बनते हैं blankets, they are very costly. Mink के fur की जो blazers के ऊपर लगते हैं, that are very costly. Okay? So जो इनके fur होते हैं, they are very costly. Okay? So ये कहाँ पाए जाते हैं? They are found in नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. ठीक है, तो जो हमारी अर्थ है उसका जो नॉर्दर्न पार्ट है उस वहां पे ये पाए जाते हैं. ओके, सो इसका जो फर है दैट इज वेरी लग्जूरियस होता है, ये बहुत ही महंगा होता है और बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है. दैट्स व्हाई इट इज वेरी कॉस्टली ओनली. ओके, क्योंकि बिकॉज द थिंग दैट इज वेरी जो अच्छी चीज होती है दैट इज ऑलवेज वेरी कॉस्टली ना. सो दैट्स व्हाई. सो द आंसर इज मिंक, MINK, मिंक. So the answer of your fourth question is mink. Sorry, fourth blank is mink. MINK, mink. MINK, mink. Okay. Now moving next to the blank number 5. Largest of South America's big cats, they are quite good swimmers. Yes. Okay. So, देखिए एक नाम से ही आपको देखिए, they have given just largest of South America's big cats. Big cats means they belong to the family of panthers or lions, because sorry not lions, tigers. Okay. So, जो big cats होती है हम उसको हमेशा जैसे tiger की family जिसको हम बोलते हैं belong करते हैं. Okay. And they are quite good swimmers and they are also very good swimmers. Yes. What are they? Yes, they are jaguar. Jaguar. Beta, ye they look like panther. Okay, somehow they look like panther. They are not actually panther, but they belong to the family of big cats. Big cats means जो जिसमें tiger, cheetah and all जिसको हम include करते हैं, panther को include करते हैं. Jaguar are also from their family. जो जैगुआर है उन्हीं की फैमिली का एक अलग स्पीशीज है, एक अलग मेंबर है. ओके, और ये बहुत अच्छे स्विमर्स होते हैं, दे कैन स्विम वेरी फास्ट. ओके, सो ये दे आर मोस्टली फाउंड इन साउथ अमेरिका. साउथ अमेरिका जो है वहां पे ये जैगुआर्स मोस्टली वी कैन इजिली फाउंड देम. ओके, सो दे आर द मेंबर्स ऑफ बिग कैट फैमिली एंड दे आर गुड स्विमर्स. सो द नेम ऑफ द एनिमल इज जैगुआर. JAGUAR, Jaguar. Okay, so I think आपने सुना भी होगा, there is a brand also from जो motor vehicles होते हैं, इसमें एक brand भी है Jaguar, not motor vehicles, for cars specially, there is Jaguar brand is also there. Okay, that is named after this only, Jaguar. Okay, so these are the first five blanks of your page number 9, furry friends. Okay, so the answer of the first question was yak. Okay, these animals are found in Tibet. Okay, they are the Tibetans, they rear them, they milk them, they hide them. Okay, so they are mostly found in Tibet. So second one is tapir. Tapir is look like the tapir animal looks like pigs. They belong to the family of pigs. Okay, and they are found in subtropical forest of Malaysia and America. Okay, the next one is gibbon.
gibbon. That gibbon, they just look like humans. They look like, their body structure is like human. Okay, so they belong to the family of apes. Okay, in your picture given in your book, that third picture, that जो एक third picture आपको नजर आ रही है जो monkey जैसे है, that is gibbon. Okay, so now the fourth one is mink. The picture of mink is also given. The fourth picture is of mink. Okay, their fur is very costly, and the fur made from their the blankets or the anything that made from their fur are very costly. These are the, they are having the luxurious fur, and their fur are very soft, and plus they are very warm. Okay, the next one is jaguar. Jaguar, they belongs to the big cat family. Okay, they belong to the family of panthers, and they are very good swimmers. Okay, so these are the first five blanks of your page number 9, furry friends. Okay, I hope all of you have written these are all five answers. Now moving next to the next question. I just erase it. Now we will write down the next blanks. Starting from sixth one. Okay. Recognized by the black mask across its eyes and the black bands ringing its bushy tail. Yes. ये जो जिस एनिमल की हम बात कर रहे हैं इसको इसके जो ब्लैक मास्क ऐसे लगता है कि इसके अगल बगल एक ब्लैक मास्क है आईज के बाद और इसकी जो पूंछ है जो इसकी टेल है इट इज लाइक इट इज हैविंग रिंग्स अलग अलग रिंग्स है इसकी पूंछ में ओके जैसे ये लाइक द नेम ऑफ द एनिमल इज ओके फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल गिव यू द आंसर एंड देन आई एक्सप्लेन यू व्हाट दिस एनिमल लुक्स लाइक द आंसर ऑफ दिस इज रैकून द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन नंबर 6 इज रैकून द स्पेलिंग ऑफ रैकून इज आर ए रैकून डू वी कॉल इट रैकून ओके ये एक फरी एनिमल होता है इट हैज अ फर एंड दीज आर कार्निवोर्स ओके दे कैन ईट बोथ फ्लैश एंड मीट सॉरी नॉट दीज आर कार्निवोर्स दे कैन जस्ट ईट मीट ओके एंड दे आर हैविंग रिंग्स ऑन देयर टेल्स लाइक जैसे सपोज इट इज दिस इज देयर रिंग एंड दिस इज ऑफ सम कलर लाइक व्हाइटिश कलर एंड दे आर हैविंग स्मॉल रिंग्स लाइक स्ट्रक्चर जैसे छोटे छोटे ब्लैक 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 दे आर हैविंग स्मॉल रिंग्स ऑन देयर टेल्स ओके सो दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज रिंग्ड टेल एनिमल रिंग टेल एनिमल सो द नेम ऑफ दिस एनिमल इज रैकून ओके सो दे आर कार्निवोर्स ये सिर्फ मीट एंड फ्लैश खाते हैं एंड दे आर ऑल्सो कॉल्ड रिंग टेल एनिमल्स ओके बिकॉज दे आर हैविंग स्मॉल स्मॉल रिंग्स ऑन देयर टेल्स नॉट रिंग एक्चुअली जो उनकी बॉडी के ऊपर जो उनका फर होता है वो इतनी इतनी थोड़े थोड़े गैप में ब्लैक ब्लैक होता है कि जो कि उनको रिंग की तरह दिखता है सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड रिंग टेल एनिमल्स ओके सो द नेम ऑफ द एनिमल इज रैकून आर ए डबल सी डबल ओ एन रैकून ओके सो द पिक्चर इज गिवन एट नंबर 6 इन योर बुक रैकून ओके सो यू कैन फाइंड द पिक्चर ऑन द गूगल ऑल्सो जस्ट सी दैट दे लुक्स हाउ दे लुक लाइक्स okay now moving next to the question number 7 omnivorous animals with humped shoulders and elevated foreheads that feed on berries plant roots and shoots and fish yes ye omnivorous animals hote hain okay so if you remember in class 5 sorry in class 4 आपने किया था एक ऑमनिवोर एनिमल्स द फर्स्ट चैप्टर एंड दे वर गिवन थ्री एग्जांपल्स डियर बियर एंड द पैंथर सो हियर वहां पे आंसर हमने क्या टिक किया था डियर सॉरी बियर नॉट डियर बियर बिकॉज जो बियर्स होते हैं दे कैन दे ईट बोथ फ्लैश एंड प्लांट मीट एंड प्लांट ये दोनों खाते हैं
ठीक है. सो इसलिए हम इसको ओमनिवोर्स बोलते हैं. ओमनिवोर्स कौन से एनिमल्स होते हैं बेटा? दोज हु ईट बोथ प्लांट्स एंड मीट. ओके. एंड हर्बीवोर्स आर दोज जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं. ओके. एंड द कार्निवोर्स आर दोज जो सिर्फ मीट या फ्लैश खाते हैं. ओके. सो दैट आर कॉल्ड ओमनिवोर्स. ओके. सो द आंसर ऑफ सेवेंथ क्वेश्चन इज ग्रिजली बियर. सो द आंसर ऑफ दिस सेवेंथ इज ग्रिजली बियर. GRIZZLY grizzly bear. BEAR bear. ओके. ये ग्रिजली बियर क्या होते हैं बेटा? सो दे आर हैविंग ओके. आपने कभी टीवी पे आपने बियर्स देखे होंगे. सो उनके हम्प्ड, दे आर हैविंग हम्प्ड शोल्डर्स. हम्प्ड शोल्डर्स मीन्स लाइक दे आर हैविंग सब एक ऊंचा सा ऐसे पार्ट उठा होता है उनके शोल्डर्स पे. सो दोज आर कॉल्ड हम्प्ड शोल्डर्स, जिसको हम कुब बोलते हैं. ठीक है. सो दे आर हैविंग हम्प्ड शोल्डर्स एंड एलिवेटेड फोरहेड्स एंड फीड ऑन वेरियस प्लांट्स रूट्स एंड शूट एंड फिश. और ये क्या क्या खाते हैं? ये प्लांट्स खाते हैं, बेरीज बेर एंड ऑल प्लांट्स खाते हैं, उनकी रूट्स खाते हैं एंड और फिश भी खाते हैं एंड शूट्स भी खाते हैं. तो वो हर तरह से चीजें खाते हैं, चाहे वो प्लांट्स भी खाते हैं एनिमल्स भी खाते हैं. दैट मीन्स दे ईट बोथ मीट एंड प्लांट्स. ओके. ओके. द वन मोर थिंग अबाउट द ग्रिजली बियर इज दिस कि इसको पहले, ग्रिजली बियर से पहले इसको ब्राउन बियर कहा जाता था. जो ये ग्रिजली बियर है दैट इज मोस्टली फाउंड इन नॉर्थ अमेरिका. दैट grizzly bear, this grizzly bear is mostly found in North America and its ancient name, इसका पुराना नाम क्या था? Brown bear. इसका पहले पुराना नाम क्या था? Brown bear. Because जो इनकी body, because they mostly are in the light or the dark shade of brown. ये जो brown, जो grizzly bears, they the color of their body is light or dark brown. So that's why they are known as brown bears also. And they are mostly found in North America. And the one most interesting thing about them is that their height is about 2.5 meter. मतलब वो 2.5 meter, near about 2.5 meter. That means उनकी जो height है, that is about 2.5 meter. Meter. So that means up to 8 feet. 8 feet तक वो long होते हैं. So that means अगर हम कहते हैं ना एक human height average, the maximum height is 6 feet. But they are 8 feet, 2 feet more than humans. So their height is around 8 feet or 2.5 meter. And their weight, they are very heavy and their weight is near about 360 kg. 360 kilo inka weight hota hai. Okay. So these bears that we have discussed, the name is grizzly bear and they are found in North America and their ancient name is brown bear. And their height is, their average height or their height is near about 8 feet, that is 2.5 meter. And as well as they are having hump shoulders, जो इनके shoulders होते हैं वो एक कुब जैसे हम कहते हैं कुब निकली हुई है. So they are having hump shoulders and they are very heavy and their weight is around 360 kg. 360 किलो इनका weight होता है. ओके. सो द नेम ऑफ दिस बियर इज ग्रिजली बियर. GRIZZLY ग्रिजली बियर. BEAR बियर. ओके. नाउ मूविंग नेक्स्ट टू द क्वेश्चन नंबर 8. लेट्स रीड आउट क्वेश्चन नंबर 8. द लार्जेस्ट मेंबर ऑफ द डियर फैमिली फाउंड इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. ओके. जो ये जिस एनिमल की अभी हम बात कर रहे हैं, ये एक डियर की फैमिली को बिलोंग करता है. डियर्स मतलब हिरन, हिरन की फैमिली को बिलोंग करते हैं. और ये हिरन की फैमिली में सबसे लार्जेस्ट स्पीशीज होते हैं, सबसे लार्जेस्ट एंड प्लस सबसे हैवीएस्ट और बहुत हैवी भी होते हैं. ओके. दे बिलोंग टू द फैमिली ऑफ डियर्स एंड दे आर द लार्जेस्ट एंड दे आर द हैवीएस्ट इन द फैमिली ऑफ डियर. एंड दे आर मोस्टली फाउंड इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. और ये हमेशा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो हमारी अर्थ का है वहां पे मिलते हैं. मतलब मोस्टली दे आर फाउंड इन देयर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. सो द नेम ऑफ दिस एनिमल इज मूस और एल्क. दो नाम है इनके, एल्क एंड मूस.
सो वी विल राइट बोथ. कई बिन को एल बोला जाता है, कैसम बेयर दे आर कॉल्ड एज मूव्स. सो वी विल राइट बोथ एल कैन एम डबल ओ एस सी मूव्स. ओके सो दीज एल कैन मूव्स दे बिलोंग टू द फैमिली ऑफ डियर. ओके एंड दे आर द मोस्ट हैवीएस्ट एंड द बिगेस्ट ऑफ स्पीशीज ऑफ द डियर फैमिली. ओके एंड देयर नेम इज एल्कन मूव्स एंड दे आर मोस्टली फाउंड इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. ओके सो दिस वॉज द चैप्टर पेज नंबर 9 फॉर यू फ्रेंड्स. एंड आई जस्ट गिव यू क्विक रिकॉल वन मोर टाइम. रैकून, द फर्स्ट आंसर ऑफ सिक्स्थ वन इज रैकून. ओके द रैकून इट इज ऑल्सो फरी एनिमल. इसके बहुत फर होते हैं, इसको फर फरी एनिमल्स होता है. एंड द रैकून दे आर हैविंग दे आर ऑल्सो नोन एज सॉरी द रैकून आर ऑल्सो नोन एज रिंग टेल एनिमल. इनकी जो टेल होती है द टेल दे आर हैविंग दे फॉर्म सम टाइप ऑफ रिंग्स. ओके उनके ऊपर जो कलर ब्लैक कलर की रिंग्स टाइप्स बनी होती हैं. एंड द सेकेंड मोस्ट थिंग दे आर कार्निवोर्स. दे ओनली ईट मीट एंड फ्लैश. एंड द अदर थिंग इज दे आर हैविंग ब्लैक मास्क. मतलब ऐसा लगता है उन्होंने एक ब्लैक कलर का मास्क पहना हुआ है. एज यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो पिक्चर नंबर 6 रैकून इज देयर. सो उनको लगता है उनके आईज एंड मुंह के पास एक तरह का ब्लैक कलर का मास्क होता है. ओके एंड दे वन मोर थिंग देयर द टेल इज वेरी बुशी. बुशी मीन्स इनकी जो टेल होती है उसमें बहुत ज्यादा देयर हैव द टेल. देयर टेल इज वेरी बुशी मीन्स देयर हैव द टेल इज वेरी हैवी. हैवी विथ फर, मतलब फर बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा हेयर्स होते हैं. ओके एंड उस टेल के ऊपर छोटे छोटे रिंग्स टाइप भी बना होता है. सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड रिंग टेल एनिमल्स. तो द नेम ऑफ द एनिमल इज रैकून. ओके आर ए डबल सी डबल ओ एन रैकून. ओके नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट 7th आंसर वॉज ग्रिजली बियर. वट इज ग्रिजली बियर? द ग्रिजली बियर दे आर मोस्टली फाउंड इन नॉर्थ अमेरिका एंड देयर एंशियंट नेम इज ब्राउन बियर. इनको ब्राउन बियर भी कहा जाता था बिकॉज दे आर हैविंग लाइट दे आर मोस्टली फाउंड इन द लाइट एंड द डार्क ब्राउन कलर. ओके एंड द मोस्ट वन दैट दे आर हैविंग हम्प्स ऑन देयर सॉरी दे आर हैविंग हम्प ऑन देयर शोल्डर्स एंड प्लस देयर हाइट इज अप्रोक्स 8 feet दैट इज 2.5 meters. 2.5 meters तक उनकी हाइट होती थी. ओके सो दे आर अबाउट 8 feet टॉलर जब वो खड़े होते हैं. दैट डजेंट मीन कि व्हेन दे मूव ऑन देयर 4 legs दे लुक 8 feet. जब वो खड़े हो जाते हैं देयर हाइट बिकम नियर अबाउट 8 feet. ओके व्हेन दे मूव दे जस्ट बिकम स्मॉलर देन दैट बट व्हेन एवर दे स्टैंड देयर हाइट इज नियर अबाउट 8 feet एंड देयर वेट इज नियर अबाउट 360 kg. 360 kilo के ये नियर अबाउट होते हैं. ओके सो दीज आर द एनिमल दीज आर ग्रिजली बियर. जी आर आई डबल जेड एल वाई ग्रिजली बियर BEAR. एंड यू नो द बियर्स ऑलवेज ईट दे आर ओमनिवर दे ईट बोथ प्लांट्स एंड फ्लैश एंड मीट. ओके सो नेक्स्ट वन इज एल्क और मूस. एल्क एंड मूस ये क्या होते हैं बेटा? दे बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ डियर. जो डियर होते हैं जो हिरन होते हैं ये उनकी फैमिली को बिलोंग करते हैं. एंड दे आर द मोस्ट हैवीएस्ट एंड द लार्जेस्ट स्पीशीज इन द डियर फैमिली. जो हिरन की फैमिली होती है जो उनके स्पीशीज होते हैं ये उसमें सबसे भारी और सबसे बड़े एनिमल मतलब स्पीशीज होते हैं. ओके ये देखने में बिल्कुल डियर जैसे लगेंगे बट दे आर वेरी मच बिकॉज जो डियर होता है बिकॉज एज वी हैव वेंट ऑन द ट्रिप इन द सारनाथ और हमने वहां पे देखा था कि जो बियर्स है वो कोई ज्यादा हैवी दे डोंट हैव द बिग बॉडीज और बहुत फैट नहीं होते. दे लुक वेरी स्लिम एंड ऑल एंड दे लुक वेरी गुड बट दीज एल्क और मूस दे आर वेरी हैवी और बहुत बड़े होते हैं. ओके सो दे डोंट एग्जैक्टली लुक लाइक बियर बट दे बिलोंग टू द स्पीशीज ऑफ द फैमिली ऑफ द बियर्स सॉरी द डियर्स. सो द आंसर ऑफ द 8th क्वेश्चन ब्लैंक इज एल्क एंड मूस ELKL and moose MOOSE moose. Okay so this was your page number 9 furry friends. Okay of unit 1. Okay so just class just make sure whatever I told you in the class
जस्ट मेक श्योर यू ऑल मस्ट कीप इट इन योर माइंड. जस्ट मैम ने बोल दिया एंड हो गया, दैट इज नॉट, ये ऐसे काम नहीं चलेगा बेटा. जस्ट कीप ऑल दीज थिंग इन योर माइंड एंड डू लर्न ईच एंड एवरी चैप्टर वट एवर आई एम टीचिंग यू. साथ साथ उसको लर्न करते चलिए. मतलब लर्न करने का मतलब ये नहीं कि दैट यू हैव टू प्रैम इट और समथिंग. जस्ट कीप इन योर माइंड कि वट आर दे वट एनिमल्स. जस्ट लर्न द स्पेशलिटी ऑफ द एनिमल्स एंड इट विल बी इजी फॉर यू टू लर्न दैट. ओके क्लास, सो दिस वॉज योर today's session and we have discussed page number 9 furry friends of your first unit the natural world. Okay, and then from and then the next session we will go further with the next pages of the same unit the natural world. Okay class, so till then everybody, good day.